पेड़ चालू। हाय दोस्तों, ये इको पॉइंट है भैया, इको पॉइंट। यहाँ से आवाज दोगे तो सामने से रिवर्स आएगी इको होके। अरे बना ले दो, टेंशन ना लो। मैं एक बहुत कलाकार आदमी हूँ, समझदार आदमी हूँ, ज्ञानी पुरुष हूँ, महान आदमी व्यक्ति हूँ। टेंशन ना लो। अब ये क्यों आती है, कैसे आती है, ये मुझे पता नहीं। ये लो। और आती है आवाज, इको होती है अपनी, जाएगी नहीं यहाँ से वहां तक साउंड। लगा के देखो जरा एक बार, आवाज बोलो। पांडे जी। हाँ आई, आई हल्की सी। उधर से जाओ, हाँ और जोर से बोलोगे तो आएगी। बोलो बोलो। पांडे जी। आई ना। मौसम ठंडा हो रहा है, ठंड लग रही है भाई और अच्छा है, क्या। मजा आया मेरे दोस्तों। क्या। एक बार जिंदगी में मुन्नार जरूर आए, केरला जरूर आए। यहाँ की ग्रीनरी सबसे अच्छी है, यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, यहाँ का वातावरण बहुत अच्छा है। यहाँ की भाषा आपकी समझ में नहीं आएगी लेकिन आपको लगेगी प्यारी। क्रिम क्रिम क्रिम। ठीक है मालिक, आइए सिलेक्ट। करो करो, तुम सेलेक्ट करो। ठीक है, आप आओ। देखा है